নদিয়ার বিজয়পুর সীমান্তে ছয় কেজি ওজনের চার কোটি টাকার সোনা উদ্ধার করল বিএসএফ প্রহরারত বিএসএফ জওয়ানকে ধারালো অস্ত্র দিয়ে আঘাত করে পালানোর সময় কোমরে বাঁধা সোনা পড়ে যায় পাচারকারীর কাছ থেকে যার ওজন প্রায় ছয় কেজিরও বেশি বাজার মূল্য প্রায় চার কোটি টাকা স্থানীয় সূত্রে খবর নদিয়ার গেদে বিজয়পুর সীমান্তে এক সাইকেল আরোহীকে দেখে সন্দেহ হয় বিএসএফের তাকে দাঁড়াতে বললে বিএসএফ জওয়ানেরা সাথে ধস্তাধস্তি শুরু করে ধস্তাধস্তির সময় বিএসএফ জওয়ানকে ধারালে অস্ত্র দিয়ে আঘাত করে ছুটে পালিয়ে যায় পাচারকারী পাচারকারীর কোমরে বাঁধা সোনা পড়ে যায় বিএসএফ পাচারকারীকে লক্ষ্য করে গুলি চালালেও সে গুলি তার শরীরে লাগেনি অবশেষে সমস্ত সোনা উদ্ধার করে প্রহররত বিএসএফের বত্রিশ নম্বর ব্যাটেলিয়ান তবে ইতিমধ্যেই পাচারকারীর খোঁজে তল্লাশি শুরু করেছে বিএসএফ এবং স্থানীয় পুলিশ सीमा क्षेत्र में हमारे जवान बहुत तैनाती और मुस्तैदी के साथ काम कर रहे हैं आज सुबह तकरीबन आठ बज के चालीस मिनट के आसपास हमारा एक जवान जो था वो बैबू ग्रुप और बनानो और चर्च के बीच में अपनी पेट्रोलिंग कर रहा था उसमें एक सस्पेक्ट बांग्लादेश साइड से इंडिया अंदर घुसता हुआ अपने साइकिल के साथ दिखा उसने उसको रोककर और पूछताछ और छानबीन करने की कोशिश की तो उसने भागने की कोशिश की आ, उसकी तलाशी करने में थोड़ी सी शक्ति उसने जब बरती तो उसके कमर में कमरबंद था और उस कमरबंद में कुछ गोल्ड थे गोल्ड के बिस्केट्स, बार्स और कुछ छोटे टुकड़े तो वो छीना चपटी में गिर गया और गिरने के दौरान उसको जब उसके साथ स्कफल हो रहा था तो उसने दाव से हमारे लड़के पे हमला भी किया उसमें उसके बाएं बाजू के आसपास में ऊपर से जो शर्ट है वो फट भी गया पूरा थोड़ा अगर डीप लगता तो हो सकता है उसका अंदर भी कट जाता तो उसने बहुत ही बहादुरी के साथ तो उस लड़के को दबोचने की कोशिश की लेकिन संजोग से वहां पे जमीन बहुत ही ज़्यादा गीली थी और उसको वो काबू नहीं कर पाया क्योंकि उसने दाव से उस पर हमला किया था जवान ने भी अपने बचाव में एक राउंड उस पर फायर किया है संजोग से वो बचने में कामयाब हो गया दूसरी गोली हमारा जवान इसलिए नहीं चला पाया क्योंकि वहां पे आसपास में खेती में काम करने वाले बहुत लोग थे और हमारी जिम्मेवारी है सीमा में जितने भी रहने वाले लोग हैं उनकी सुरक्षा और संरक्षा सुनिश्चित करना हमारा काम अनायास गोली चलाना नहीं है इसलिए वो भाग गया ठीक है लेकिन हम अपने प्रयास में सफल हैं कि सीमा में गोल्ड की स्मग्लिंग ना हो पाए और इसके लिए हम कृत संकल्प हैं आगे भी रहेंगे जो इस गोल्ड स्मगलिंग में इन्वॉल्व है वो विजयपुर गांव का निवासी है उसकी तलाश जारी है और वो यहाँ से भागा हुआ है जब भी पकड़ा जाएगा उसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होगी वो की जाएगी धन्यवाद कितने सोना पकड़ा गया कितना कीमत है मार्केट छह किलो से ज़्यादा है थोड़ा और मार्केट में इसकी कीमत तकरीबन फोर पॉइंट थ्री जीरो करोड़ के आसपास है काफ़ी बड़ा अमाउंट है ये थैंक यू